फ्रेंड्स, आइए अनबॉक्सिंग करते हैं एक न्यू पार्सल की। ये बहुत ही बढ़िया एक ड्रेस है, जैकेट वाली। आइए देखते। देखिए ब्रांड नेम है, ये कुर्ता है, ये प्लाजो है, देखिए, और ये ऊपर से जैकेट है। ये देखिए, ये जैकेट है। इस कुर्ते के ऊपर ये जैकेट। ये कुर्ता देख लेते हैं, रेयॉन मटेरियल है। ये स्लीव्स में इस तरह से बॉर्डर है, लॉन्ग है, ऊपर से ये जैकेट है इस तरीके से, देखिए, और ये प्लाजो है।